हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं बैठा हूँ अपने भाई के साथ ये बॉक्स को खोलने। तो चलिए दिखाते हैं ये बॉक्स में आखिर है क्या। तो आरविक बहुत एक्साइटेड है इस बॉक्स को खोलने के लिए। चलिए मैं भी एक्साइटेड हूँ, चलिए खोलते हैं। आरविक खींच रहा बॉक्स को, वो बोल रहा है मैं खोलूँगा, भैया नहीं खोलेगा। और वो डब्बा को देखिए अब तोड़ भी दिया है। अब मैं उसका अनबॉक्सिंग करता हूँ। ये है एक कार जो एक कंपार्टमेंट पार्किंग कंपार्टमेंट में आया है। उसके साथ आया है यूएसबी केबल, एक पाइप जैसा दिखने वाला अजीब प्राणी, उसका रिमोट जिससे वो कंट्रोल होगा, और द मेन थिंग द कार। और हम इसका पार्किंग को साइड करते हैं। ये आरसी कार है और ये 7+ बच्चों के लिए है। ये एक बहुत फेमस कार है। आप कार का ब्रांड कमेंट कर दीजिएगा हमारे कमेंट सेक्शन में। कमेंट सेक्शन ऑलवेज ऑन रहता है, तो आप देख सकते हैं इस कार का लुक कैसा है। अब मैं इसे चला के दिखाऊंगा, लेकिन पर अभी नहीं। अब इसमें आप जानते हैं चार्ज करने वाला बैटरी है। इसे हम कहीं पर भी चार्ज कर सकते हैं। उसके यूएसबी केबल जो मैंने पहले दिया था, ये ब्लैक कलर का केबल है और इसके पीछे हम लगाते हैं। ये प्लास्टिक में फुल पैक्ड आया है। और ये कार, इसमें कोई डैमेज नहीं है। ये कंपनी ने कार बहुत अच्छे से बनाया है। और अभी मैं आपको चार्ज करके इसे चलाऊंगा और देखिए ये बिल्कुल स्मूथ चल रहा था, कोई भी रफ नहीं चल रहा था, बिल्कुल स्मूथ चल रहा था। आगे बढ़ाने से आगे जा रहा था, रिमोट में कोई डिफेक्शन नहीं था। और ये बहुत सुंदर देखिए रेड कलर की कार, पीछे से इसका ब्लू लाइट फॉग निकल रहा, देखिए ये धुआं निकल रहा। कार इतनी स्पीड में चल रही है कि धुआं निकल चुका है। अब इसका यूज मैं बताता हूँ आपको, जो मैंने अजीब प्राणी बताया था, जिसे मैंने नाम दिया था एक अजीब प्राणी। इसका ये है छोटा पाइप। अब इस छोटा पाइप और इसमें हम पानी भरेंगे। अब इस छोटे पाइप को ऊपर लगा देंगे, फिर पीछे का डिक्की खोलेंगे, उसमें एक ब्लैक रंग का प्रोटेक्टिव रहेगा, उसको हटा देंगे। और ये जो पाइप आपको दिख रहा पतला वाला, उसको बिल्कुल डीप घुसा देंगे कि जो वाटर में बबल्स फॉर्म ना हो। उसके बाद हम इसे थोड़ा थोड़ा करके दबाएंगे और इसमें वाटर फिल होने का थोड़ा देर वेट करेंगे। जब ये वाटर फिल हो जाएगा तो इसे बंद कर देंगे और फिर हमारा फुल असेंबल्ड कार तैयार है। अब देखिए इससे फॉग कैसे निकल रहा है। लग रहा है ये 200 से 300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में चलने वाला गाड़ी है। ये बहुत सुंदर है। अब मैं इसका कुछ सिनेमैटिक शॉट्स दिखाता हूँ आपको। ये देखिए कितना सुंदर रेड कलर की कार, इससे सुंदर तो मैं, ये इतना प्यारा कलर लग रहा। इसका स्टील बॉडी, हैवी वेट, पीछे से ब्लू कलर निकलते हुए फॉग उसका निकल रहा, स्पीड तेज है। और ये इतना प्यारा टॉय है ना कि अगर आपके हाथ में आ जाए तो आप भी आरविक जैसा खुश हो जाए। ये देखिए आरविक खेलना चाह रहा है। ये सोच रहा है मैं एक ही उंगली से ये पूरा टॉय अपने घर पे घुसा लूंगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज, बाय। लाइक